सर्दी शुरू होते ही बच्चों में नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, ठंड लग जाना ये आम है। तो यहाँ पे मैं आपको मैजिक ऑयल बनाना सिखा रही हूँ जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद है। यहाँ पे जी सरों का ऑयल लिया है हमने, उसके बाद जी यहाँ पे मैंने लहसुन के जवे डाल दिए हैं और साथ ही मैंने अजवाइन डाल दी है। इन सब चीज़ों को हम अच्छे तरीके से पकाएंगे। अच्छे तरीके से जब इसे उबाल आ जाए आपने 5 से 6 मिनट तक पकाना है इसे, और इस तरीके से चम्मच हिलाते जाना है। आपने हाई फ्लेम पे नहीं, लो फ्लेम पे पकाना है इसे। यहाँ पे लहसुन के जवे का कलर चेंज हो चुका है तो इसे हम छान लेंगे। छान कर आपने बच्चों के पाँव पे मसाज करनी है, पाँव की तलियों पे, चेस्ट पे, उसके हाथों की तलियों पे। आपने डेली रात सोने से पहले मसाज करनी है। इंशाल्लाह आपको तीसरे दिन में ही फ़र्क नज़र आएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि सबका फ़ायदा हो।